दोस्तों अगर आप एक पीसी बिल्ड करना चाहते हैं 30,000 के अंदर और वो जो पीसी है उसमें आप गेमिंग करना चाहते हैं और प्रोडक्टिविटी वर्क्स करना चाहते हैं, जैसे कि वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग या फिर मल्टीटास्किंग या फिर एक ऑलराउंडर पीसी चाहते हैं, तो यहाँ पर जो कंपोनेंट्स है उसको चूज करना बहुत ही मुश्किल है। पर आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे कंपोनेंट्स रिकमेंड करने वाला हूँ जिसको आप यूज करके एक पीसी बिल्ड कर सकते हैं और जिसमें आप गेमिंग कर सकते हैं 1080p लेवल पर लो टू मीडियम सेटिंग पर 40 to 60 FPS के अंदर। और यहाँ पर जो प्रोडक्टिविटी वर्क्स जैसे कि वीडियो एडिटिंग, फोटो एडिटिंग या फिर एक ऑलराउंडर पीसी आप बना सकते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है नील आशीष, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल नील स्टेप। विदाउट फर्दर इनटू लेट्स गेट इनटू इट। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जितने सारे प्रोडक्ट्स मैं दिखाऊंगा उसका प्राइस ऑफलाइन होगा और मैं भी रिकमेंड करूंगा कि आप ऑफलाइन से ही बाई कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो सीपीयू हम लोग यूज करेंगे वो है AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 5 2400G। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के मन में एक जरूर क्वेश्चन होगा कि भाई मैं इंटेल चूज क्यों नहीं किया। दोस्तों अगर मैं एक इंटेल का प्रोसेसर चूज करता हूँ तो उसके लिए मुझे एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड भी चूज करना होगा, क्योंकि जो इंटेल का इनबिल्ट ग्राफिक्स है उसमें हम लोग गेमिंग नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों इसलिए मैंने AMD का एक APU चूज़ किया है और ये जो APU है ये एक 4 कोर 8 थ्रेड का APU है, जहाँ पर आप प्रोडक्टिविटी वर्क्स बहुत ही अच्छी तरीके से कर सकते हैं इसमें। और यहाँ पर जो वेगा 11 का ग्राफिक्स मिलता है उस ग्राफिक्स की मदद से आप 1080p लेवल पर लो टू मीडियम सेटिंग पर अच्छे तरीके से गेमिंग भी कर सकते हैं, इसलिए मैंने ये CPU को चूज़ किया है। तो दोस्तों यहाँ पर जो CPU है उसका प्राइस है 12,800 रुपीज़ ऑफलाइन मार्केट में। दोस्तों जो मदरबोर्ड हम लोगों ने चूज़ किया है वो है गीगाबाइट का GA-A320M मदरबोर्ड। दोस्तों यहाँ पर ये जो बजट है इसमें ये जो मदरबोर्ड है ये बेस्ट है और ये इस मदरबोर्ड को आप यूज़ कीजिए अगर आपका बजट 30,000 के अंदर है। पर दोस्तों यहाँ पर ये जो मदरबोर्ड है इसमें आप ओवरक्लॉकिंग नहीं कर सकते हैं, तो अगर आपके मन में ओवरक्लॉकिंग के कोई भी थॉट्स है तो आप भूल जाइए या फिर आप एक और B450 मदरबोर्ड को चूज़ कीजिए। और यहाँ पर ये जो A320 मदरबोर्ड है इसका प्राइस है 3,800 रुपीज़। दोस्तों जो रैम हम लोगों ने यूज़ किया है वो है G-Skill की तरफ से आने वाला Ripjos 8GB का DDR4 3000 MHz का रैम। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, अगर आप एक APU बिल्ड कर रहे हैं अपने PC में तो यहाँ पर एक आप हायर फ्रिक्वेंसी रैम को यूज़ कीजिए, क्योंकि हम लोग जब APU पे गेमिंग करते हैं तो यहाँ पर रैम का जो काम होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। और यहाँ पर अगर आपके पास एक ज़्यादा फ्रिक्वेंसी का रैम है तो आपको जो परफॉर्मेंस है वो भी बहुत ही अच्छा मिलेगा गेमिंग में। तो दोस्तों इसलिए मैंने 3000 मेगाहर्ट्ज का रैम चूज किया है। और दोस्तों ये जो रैम है इसका प्राइस है 3,700 रुपीज़। और यहाँ पर मैंने एक स्टिक इसलिए यूज़ किया है कि अगर आप फ्यूचर में और एक स्टिक अपग्रेड करना चाहते हैं 16GB पर तो आप अपग्रेड कर सकते हैं, या फिर आप 2 4GB स्टिक के साथ भी जा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर सकते हैं, क्योंकि भाई ये फ्री का है। और दोस्तों यहाँ पर जो स्टोरेज हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो है एक SSD, एक हार्ड ड्राइव। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर SSD इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो PC का परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बढ़ जाएगा SSD की मदद से। तो दोस्तों यहाँ पर मैं किंगस्टन का 120GB SSD आपको रिकमेंड करता हूँ। दोस्तों ये जो SSD है इसका प्राइस है 1,630 रुपीज़ और ये 120GB कैपेसिटी के साथ आता है। और ये जो SSD है इसमें हमारा जो OS है और जो गेम्स या फिर जो एप्लीकेशन है वो लोड होगा। और यहाँ पर बैकअप के लिए हम लोग एक हार्ड ड्राइव यूज़ करेंगे जो है Seagate का Barracuda 7200 RPM का हार्ड ड्राइव, और इसका जो प्राइस है वो है 3,000 रुपीज़ ऑफलाइन मार्केट में। ओके दोस्तों जो पावर सप्लाई हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो है Antec का BP450 पावर सप्लाई। दोस्तों ये जो पावर सप्लाई है ये बहुत ही अच्छा पावर सप्लाई है और इस पावर सप्लाई का रिव्यू अगर आप YouTube पे देखेंगे तो ये बेस्ट पावर सप्लाई है इस मामले में। और यहाँ पर जो प्राइस है वो है 2,400 रुपीज़। और दोस्तों यहाँ पर जो केस हम लोग यूज़ करेंगे वो एक स्टाइलिश मॉडर्न लुकिंग केस होगा जिसका मॉडल नंबर है Antec NX100। दोस्तों ये जो केस है इसकी साइड में आपको ट्रांसपेरेंट पैनल मिलता है जिसकी मदद से आप अंदर का जो पार्ट्स है उसको देख सकते हैं या फिर 8GB का यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक इंक्लूडेड फैन मिलता है और अगर आप चाहते हैं तो और 4 फैन लगा सकते हैं, या फिर आप एक 120mm का या फिर आप एक 240mm का रेडिएटर भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो दोस्तों ये था कंपोनेंट्स। अगर आप 30,000 में एक PC बिल्ड करना चाहते हैं जिसमें आप गेमिंग और प्रोडक्टिविटी वर्क्स करना चाहते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये बिल्ड पसंद आया तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ जो एक 30,000 रुपीज़ में PC बिल्ड करना चाहते हैं। और अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड एंड पीस आउट।